रेडी रहिएगा, एफएनडी की तरफ से एक और टावर स्पीकर मार्केट में हमें अभी जल्दी देखने को मिलने वाला है। जैसा कि हमने आपको एफएनडी T88X की सबसे पहले अनबॉक्सिंग वीडियो दी थी, सो हम पूरी कोशिश करेंगे उसकी भी वीडियो फटाफट से आपको दे पाए। सो फ्रेंड्स, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। अब अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अवर यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत खास है। आज हम करने जा रहे हैं एफएनडी T88X का साउंड टेस्ट। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने आपको इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो दे दी थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक दे दूंगा। एंड फ्रेंड्स, उस वीडियो में मैंने डिटेल पे इसके फीचर्स एंड फंक्शंस के बारे में बात करी है, सो प्लीज आप उस वीडियो को देख दीजिएगा। मैं इस वीडियो में डिटेल पे इसके सारे फीचर्स फंक्शंस के बारे में बात नहीं करूंगा, क्योंकि आप लोगों को भी पता है वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। एंड फ्रेंड्स, अगर इसके प्राइस की बात करें तो इसका जो प्राइस है वो है 30,000 रुपीज। एंड अगर आप पीसी मीडिया से परचेस करते हैं तो आपको ये पड़ेगा 27,000 रुपीज का। हमने स्पेशली अपने सब्सक्राइबर्स के लिए 3,000 का इस पे डिस्काउंट करा हुआ है। ये एक प्रीमियम कैटेगरी का टावर स्पीकर है और जो साउंड परफॉर्मेंस है इसका वो बहुत तगड़ा है। अब देखते हैं फ्रेंड्स कि हेडफोन्स में वो कितना जस्टिफाई हो पाता है। जो लाइव एक्सपीरियंस था, मेरे को नहीं लगता कि उस लेवल पे ये जस्टिफाई हो पाएगा, बट फिर भी हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको समझ में आ सके। एंड रेडी रहेगा, इसके बाद इसका एफएनडी T60X के साथ बैटल ग्राउंड वीडियो आने वाला है। वैसे तो आप लोगों को भी पता है, रिजल्ट बिल्कुल क्लियर है कि कौन विनर रहेगा, बट फिर भी आप लोगों की डिमांड है तो इसके जो अगला पार्ट आएगा इसका, वो इसका बैटल ग्राउंड आएगा। सो स्टे ट्यून रहिएगा। सो फ्रेंड्स, वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो लेट्स बिगिन। तो फ्रेंड्स, हमने टावर स्पीकर को लोकेशन में सेट करके रख दिया है। अब फटाफट से अपने फ़ोन को ब्लूटूथ के साथ पेयर करते हैं। एंड प्लीज़ आप इस वीडियो को देखने के लिए अपने हेडफोन्स का यूज़ करिएगा, तभी आपको एग्जैक्ट में क्वालिटी का पता लग पाएगा। तो देख लीजिए, हमारा फ़ोन पेयर हो गया है। अब अपने साउंड टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। सोचता हूँ कि वो कितने मासूम थे। Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about. What did I know? I fell for fools gold. I fell for fools gold. What did I know? What did I know? You were fool's gold. Yes, I did. जो आला जगह अंदर किस बात से है तंग, दुनिया से नहीं खुद से है तेरी जंग। क्लास फैमिली पर सोच रखी हाई, आज भी है याद चाचा की सुताई। वो तारीफें आज वही तालियां, मैंने की है मेहनत, जो देखा मैंने पा लिया। यूट्यूब के
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. फ्रेंड्स, एक्सपीरियंस शेयर करने से पहले मैं आपको इसका टोटल पावर आउटपुट बता देता हूँ। इसका जो टोटल पावर आउटपुट है वो है 300 वॉट्स RMS का। ये एक ऐसा FND का टावर स्पीकर है जिस पे हमें 300 वॉट्स RMS का आउटपुट मिल जाता है। एंड मेरी आवाज़ में आपको थोड़ा चेंज सुनने को मिलेगा, थोड़ा सा आप एडजस्ट कर लीजिएगा क्योंकि मेरी अभी तबीयत ठीक नहीं है, बट कंटेंट तो देना है। आप लोगों के भी बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि आप सारी वीडियो को बाद में अपलोड करिए, पहले हमें T88X का साउंड टेस्ट दे दीजिए। सो थोड़ा सा आप एडजस्ट कर लीजिएगा। वैसे फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको जस्टिफाई लगा नहीं लगा साउंड टेस्ट, क्योंकि जो इसका साउंड एक्सपीरियंस लाइव सुनने में था वो चीज़ मुझे भी ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं कमी रह गई वीडियो के अंदर, क्योंकि वो साउंड हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए, बट फिर भी आपको एक आइडिया लग गया होगा। वैसे फ्रेंड्स, जब इसका T60X के साथ हम बैटल ग्राउंड करेंगे तब आपको एग्जैक्ट में पता लगेगा कि जो साउंड क्वालिटी है इसकी वो कितनी सुपर्ब है। जैसा कि फ्रेंड्स, आप लोगों को T60X का मैंने जब भी बैटल ग्राउंड दिया तो मैंने हमेशा बोला कि इसकी वोकल क्वालिटी उतनी बढ़िया नहीं है, क्लियरिटी, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी में हमेशा वो थोड़ा पीछे रह जाता था। बट फ्रेंड्स, मेरे हिसाब से ये वाला इतना बढ़िया है, इसमें साउंड जो है वो काफ़ी बैलेंस हमें मिल जाता है। जैसा कि आप लोगों को पता है हमने 28 की वॉल्यूम में इस पे सॉन्ग्स प्ले करे थे, बट ऐसा नहीं हो रहा था कि या बेस ज़्यादा हो जा रहा था या लाउडनेस ज़्यादा हो जा रही थी या क्लियरिटी ज़्यादा हो जा रही थी। हर एक चीज़ बहुत ही सही तरीके से हमें मिल रही थी और जो क्वालिटी साउंड होता है ना, उस तरीके का हमें परफॉर्मेंस इस पर मिल रहा था। सो जो T60X में दिक्कत थी वो इसमें नहीं आपको मिलेगी, चाहे आप फुल वॉल्यूम पे इसको प्ले करेंगे तब भी आपको ये दिक्कत आप नहीं आने वाली है। एंड अगर हम बेस क्वालिटी की बात करूं तो फ्रेंड्स, ऐसा बेस है ना इसका, मतलब अर्थक्वेक आ जाता है, पूरा फ्लोर शेक होने लग जाता है जब इसमें बेस हमें मिलता है। अब वैसे तो फ्रेंड्स 10 इंच का इस पर सबवूफर हमें मिल जाता है, तो बेस तो इसका पावरफुल आना ही है। और T60X में भी जो सबसे पावरफुल चीज़ थी वो था उसका बेस। एंड अब मैं आपको एक थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। T60X का बेस बहुत अच्छा था, बट फ्रेंड्स मैं आपको रियल फैक्ट बता रहा हूँ। वैसे आप में से बहुत लोग कहेंगे कि हमेशा T60X से क्यों कंपेयर कर रहा है, जब इसका प्राइस इतना हाई है तो ऑब्वियसली साउंड क्वालिटी अच्छी होगी। मैं इसलिए इसका हमेशा T60X से साउंड बता रहा हूँ आपको, ताकि आप में से सभी लोगों ने लगभग T60X का साउंड एक्सपीरियंस फील करा है। सो आप लोगों को थोड़ा समझने में ज़्यादा बेटर होगा। अब मैं जो आपको रियल फैक्ट बता रहा था फ्रेंड्स, पहले जब हमने इसमें सॉन्ग्स प्ले करे ठीक हो गया, फिर उसके बाद जब हमने सेम सॉन्ग्स T60X में प्ले करे ना, वो ऐसे बज रहे थे, मतलब उनमें बेस और पिच तो हमें फील ही नहीं हो रही थी। जो धमक है ना इसकी, वो नेक्स्ट लेवल है फ्रेंड्स, मतलब आपका दिल खुश हो जाएगा अगर आप बेस लवर है तो। FND मतलब ये काम तो खतरनाक करती है। और इस वाले का जो बेस है ना, वो अभी तक का FND के जितने सिस्टम आए हैं उन सबसे पावरफुल बेस हमें इस प्रोडक्ट का मिलता है। सो जरूर से बेस में तो कोई डाउट ही नहीं है, मतलब बैटल ग्राउंड में आपको हर एक चीज़ पता लग जाएगी। अगर हम लाउडनेस की बात करें तो लाउडनेस भी इसमें बहुत सुपर मिल जाती है। अभी तो फिलहाल वो आपको उतना पता नहीं लग पा रहा होगा, जब T60X के साथ इसका बैटल ग्राउंड आएगा तब आपको एग्जैक्ट में हर एक चीज़ पता लग जाएगी कि जो इसकी साउंड क्वालिटी है और बेस क्वालिटी है, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी है, वो कितनी पावरफुल है। जो मतलब लुकिंग में इतना प्रीमियम है तो साउंड में भी FND ने इसमें 4 चांद लगा रखी है। इससे पावरफुल साउंड हमें कोई भी FND के सिस्टम में नहीं मिल पाता है। सो बहुत अच्छा साउंड एक्सपीरियंस लगा, और जो मुझे लगा मतलब मैंने आपको हर एक चीज़ शेयर कर दी। सो रेडी रहिएगा, इसका बैटल ग्राउंड में हम और अच्छे से इसके साउंड के बारे में बात करेंगे। सो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।